नमस्कार दोस्तों, सर्दी और जुखाम को जड़ से भगाएं, एक बार ये काढ़ा जरूर बनाएं। आइए इस स्पेशल होम रेमेडी को बनाना शुरू करते हैं। अब हमारा काढ़ा बनकर के रेडी है और आप इस काढ़े को एक बार ज़रूर पिएं। ये पीते ही तुरंत राहत पहुंचाएगा। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।